इस सेटिंग पे क्लिक करते हुए सर आपकी स्नैपचैट वीडियो में आवाज़ आने स्टार्ट हो जाएगी, मैं गारंटी लेता हूँ। स्नैपचैट वीडियो बनाते टाइम अगर आपकी वीडियो में भी आवाज़ नहीं आ रही है तो दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं इस प्रॉब्लम का सॉल्यूशन लेके आ चुका हूं कि अगर आप वीडियो बनाते तो आपकी इस वीडियो में आवाज़ कैसे आने वाली है। तो दोस्तों वीडियो बहुत ही छोटी सी होने वाली है, वीडियो को बिना स्किप किए फुल वॉच करना है। और आपसे गुजारिश है यार, आपकी अगर प्रॉब्लम सॉल्यूशन निकल जाता है ना तो यार मेरे वीडियो में कमेंट करके जरूर चले जाना, क्योंकि कुछ लोग कमेंट पर भी भरोसा करते हैं। तो उसके लिए दोस्तों आपको देखो करना क्या है, आपको अपनी फ़ोन की जो आपकी जो स्नैपचैट की प्रोफाइल होती है ना, यहाँ पर आपको ऑप्शन पर उस पर आना है। और दोस्तों यहाँ से आपको जो एक ऑप्शन मिलता है सेटिंग का, आपको सेटिंग पे क्लिक कर लेना है। अब दोस्तों सेटिंग पर जैसे क्लिक करोगे अब यहाँ से आपको एक ऑप्शन मिलेगा नोटिफिकेशन का, ठीक है। तो हो सकता है आपके फ़ोन में नोटिफिकेशन या किसी और ऑप्शन से हो, तो नोटिफिकेशन का तो पक्का मिलेगा, आपको उस पर क्लिक कर लेना है। अब दोस्तों यहाँ से आपको सबसे पहले देखना है साउंड का एक ऑप्शन होगा जो आपका ऑफ होगा वो, तो आपको यहाँ पे साउंड का ऑप्शन देख लेना है। जैसे कि दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ पे एक ऑप्शन आ रहा है साउंड का, आपको साउंड पे क्लिक करना है। अब दोस्तों यहाँ से आपको बाहर आना है। बाहर आने के बाद दोस्तों अब आपको भी स्नैपचैट पर कुछ देर के लॉन्ग प्रेस करके रख लेना है। अब यहाँ से एक आई बटन का एक ऑप्शन मिलेगा, हो सकता है आपके में ऐप इन्फो के नाम से हो, आपको उस पर क्लिक करना है। और दोस्तों सबसे पहले आपको परमिशंस पे आ जाना है। जैसे ही परमिशंस पे आओगे अब दोस्तों यहाँ से आपको एक ऑप्शन मिल जाता है माइक्रोफोन, जो आपकी रिकॉर्डिंग करेगा आपकी ऐप की, ठीक है। आपको उस पर आना है और यहाँ से जैसा आपको ये डोंट अलाउ होगा आपको इसे है ना अलाउ एनी विद यूजिंग द ऐप पे क्लिक कर देना है। अब जैसे ही आप इतना कर देते हो दोस्तों अब यहाँ से आपको देख लेना है कोई भी नोट अलाउड नहीं होना चाहिए, सब अलाउ हो जाना चाहिए, ठीक है। जैसे कि नियर बाई डिवाइस सब अलाउ होना चाहिए। उसके बाद दोस्तों अब यहाँ से आपको कुछ एक ऑप्शन लेना है स्टोरेज यूज का, आपको उस पर आना है और यहाँ से क्लियर कैचे का एक ऑप्शन है, आपको क्लियर कैचे कर देना है। जैसे इतना कर देते हो अब आपकी जो प्रॉब्लम है दोस्तों वीडियो में आवाज़ ना आने की वो 100% खत्म हो चुकी है। लेकिन उससे पहले आपको अपना जो प्ले स्टोर से है ना आपको अपना स्नैपचैट अपडेट कर लेना है। जैसे इतना कर लोगे आपकी प्रॉब्लम कभी देखने को नहीं मिलेगी, मैं गारंटी लेता हूँ। तो दोस्तों अगर आपकी प्रॉब्लम का सोल्यूशन निकल जाता है तो यार प्लीज़ कृपया करके मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके और प्यारे से कमेंट करके जरूर चले जाना है। मिलता हूँ ऐसे ही नेक्स्ट वीडियो में।